गाइस, क्या आपको सूखी खांसी है या आपकी खांसी बहुत टाइम से ठीक नहीं हो रही है? यदि हाँ, तो आप हल्दी पाउडर, जो कि शुद्ध होना चाहिए, उसको आप आधा चम्मच रोजाना सुबह को खाली पेट या कुछ जब आप कुछ भी नहीं खाए हुए हों, तब आप एक गिलास दूध के साथ ले लीजिए। आप देखना, आपको कुछ ही दिनों में बहुत आराम आएगा। गाइस, मेरी ये टिप आपको कैसी लगी? पसंद आई है तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।